हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अच्छे ही रहोगे। दोस्तों माइक्रोटेक का मेरे पास इन्वर्टर आया है रिपेयर होने के लिए। देख सकते हो मॉडल EB700, ये मॉडल नंबर है इसका। तो यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए, बैक पैनल पे भी देख लीजिए, ये वाला ये आधा किलोवाट का यानी कि 12 वोल्ट वाला सिंगल बैटरी का। तो इसमें समस्या क्या है, मेन आओ या बैटरी से कनेक्ट हो कैसे भी हो, बस ये पी ऐसा करा, मतलब बीप साउंड दे रहा हूँ ओनली। अभी मैं आपको बैटरी में लगा के दिखाता हूँ। दोस्तों ये जो समस्या आती है, एक तो आपका सुकैम इन्वर्टर और एक माइक्रोटेक इन्वर्टर में ये समस्या कभी भी आ सकती है। और ये समस्या किस वजह से आती है अभी हम बताएंगे आपको, पूरा ट्यूटोरियल देंगे आपको, वीडियो पूरी शूट करके आपको दिखाएंगे क्या समस्या आती है, क्यों आती है। हमारे पास सीधा कस्टमर लेकर आया, हम सीधा वीडियो बनाने बैठे, हमने तार वार भी नहीं लगाए, हमें तो बताएं, हम कर देंगे, उम्मीद है अपने आप पे। तो दोस्तों देखेंगे जो भी होगा, प्रॉब्लम देखेंगे क्या है क्या नहीं। अभी हमने इसके पेज तक भी नहीं खोले, पेज भी देखेंगे खोल खाल के, जो भी होगा आपके सामने होगा। बने रहें वीडियो में, अगर वाकई में आप सीखना चाहते हो, वरना बैक करके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों कोई भी सेट हो, सबसे पहले उसकी टेस्टिंग होनी चाहिए कंप्लीट, उसका समझना चाहिए किस चीज़ से। तो आइए 12 वोल्ट से हम इसे 12 वोल्ट से ऑपरेट कर रहे हैं। ये मेन लाइन में प्लग लगाया, लेकिन अभी वहाँ ऑन नहीं है मेन लाइन। देखिए ऑन क्यों नहीं है, क्योंकि वो ऊपर से मीटर बंद है मेन लाइन का, मैंने बंद कर रखा है। ये देखिए मैंने ऑन किया, सिर्फ ऐसे बीप साउंड आ रही है। जो पावर वाला बटन है, अगर इसे दबा रहे हैं तो हल्की सी बस इसमें नीली लाइट जल रही है, बाकी ना तो कोई इंडिकेटर है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ पी इस तरह से बीप कर रहा है और कुछ भी नहीं। फ्यूज़ वगैरह हमने चेक कर लिए हैं भाई, एक्सटर्नल फ्यूज़ जो होता है, वैसे इसमें फ्यूज़ नहीं होता, अपना ओवरलोड प्रोटेक्शन होता है, बाहर निकल जाता है। देखिए जितनी बार ऑन कर रहे हैं, मतलब बैटरी में लगे लगे ही पी बोलने लगा था। कस्टमर ने कहा भैया अपने आप में घर पे आके देखा पी पी बोल रहा था, उसने बैटरा तक भी चेंज कर दिया, उसको डाउट था। तो दोस्तों बैटरी का ये फॉल्ट नहीं है, ये फॉल्ट हमारे इन्वर्टर का है। बैटरी भी हमारी फुल चार्ज है। तो दोस्तों देखेंगे खोल के इसमें ऐसी क्या समस्या है जिस वजह से ऐसी प्रॉब्लम कर रहा है, ऐसी हमारी क्या समस्या बनी होगी, इसके अंदर क्या कंपोनेंट ख़राब हुआ होगा, कैसे टेस्ट करेंगे, पहले कहाँ से शुरुआत करेंगे, क्या क्या चेक करना चाहिए। तो जल्दी से इसे खोल लेते हैं। तो दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों आप हाथ जोड़ के निवेदन है, आप सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, क्योंकि आपको इसी चैनल पर रिलेटेड बिल्कुल फ्री में सिखाया जाता है, वो भी बिल्कुल D to A to Z। तो यहाँ पे हमने जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड करके ये सभी पेज खोल दिए हैं। तो इसके कवर को हम उतार लेंगे, पीछे की तरफ से हल्का सा खींचेंगे और ऊपर की तरफ को उठा लेंगे, पीछे से आराम से खुल जाएगा ढक्कन। तो सबसे पहले हमें इन्वर्टर के अंदर देखना है कोई कनेक्टर या कोई वायर तो जला हुआ नहीं है। सबसे पहले ये काम करना है, वरना वह काम तो इसमें बहुत कुछ है, पहला काम ही आपको यही करना है। कोई वायर तो नहीं टूट रहा है या कोई कनेक्टर तो नहीं ख़राब है। ये जो DC फ्यूज़ लग रहे हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये रेड कलर के ये वाले जो DC फ्यूज़ हैं, ये दोनों, ये देखने आपको कोई जला हुआ तो नहीं है। इनमें से जल नहीं रहा है, ठीक है। अगर जला हो तो बिल्कुल डार्क काला हो जाता है। इसके बीच में एक लाइन होती है जो कि 40 एम्पियर की होती है, वो दोस्तों ब्रेक हो जाती है। ये हमारा फ्यूज़ ब्रेक नहीं है, दिख रहा है अलग ही। नहीं तो आप दोस्तों कंटिन्यूटी मोड पे मीटर से भी चेक कर सकते हो। देखिए धूल वूल जमी हुई है अंदर की तरफ, काफ़ी सही जम रही है, मतलब सारे कनेक्टर यहाँ पे कसे हुए हैं, कोई वायर भी नहीं टूट रहा है, फ्यूज़ भी नहीं उड़ रहा है, सभी कनेक्टर देखिए अच्छे से लगे हुए हैं। कोई हमें फिजिकल इसमें डैमेज भी नहीं दिख रहा है कि भाई हमें कुछ इसमें ख़राब फूका हुआ जला हुआ दिख रहा हो, ऐसा भी यहाँ पे कुछ नहीं है। देखिए दोस्तों पूरा इन्वर्टर मैंने आपको अंदर से दिखा दिया है, ये देख लीजिए, पूरा अंदर से सब कुछ बिल्कुल क्लियर है। ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया। अब दोस्तों चलते हैं इंटरनली। अब क्या चेक करना है आपको, सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आपको मल्टीमीटर लेना है, इसे 200 वोल्ट या 20 वोल्ट DC पे लगा लेना है। लगा लिया। एक यहाँ पे दोस्तों रेगुलेटर लगा होता है 7805, मैं सेट को ऑन करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सेट को ऑन करने के बाद तुरंत ही 7805 पे अपनी दोस्तों 12 वोल्ट चेक करनी है, पिन नंबर 1 और पिन नंबर यहाँ पे 2। देखिए मैंने यहाँ पे ग्राउंड तो वहाँ पे लगा लिया मैटिक माइनस पे, पहली पे देख रहा हूँ तो दोस्तों आ रही है 12 वोल्ट। आउटपुट पे देखते हैं 5.1, यानी कि आउटपुट में 5 वोल्ट जो दे रहा है 7805, यानी कि माइक्रो को चलाने के लिए 5 वोल्ट प्रॉपर है, तो इसकी वजह से ही फॉल्ट आ जाता है। लेकिन दोस्तों 7805 हमारा ओके है, यानी कि माइक्रो तक 5 वोल्टेज जा रहे हैं। तो दोस्तों अब क्या समस्या आई होगी, ये जो रेगुलेटर लग रहा है हमारा, ये ट्रांजिस्टर की तरह जो दिख रहा है, ये रेगुलेटर IC है 7805। इसका काम होता है 5 वोल्ट को 5 वोल्ट बनाना है, यानी कि जो माइक्रो कंट्रोलर को चलाने के लिए। तो दोस्तों ये जो माइक्रो कंट्रोलर है, इस तक तो हमारी यानी कि वोल्टेज ये भेज रहा है। अब इस पे जा रही है नहीं जा रही है उसको टेस्ट करने के लिए सबसे पहले प्रक्रिया हम क्या करेंगे, इस माइक्रो कंट्रोलर को निकालेंगे, लेकिन बैटरी का एक कनेक्टर हटा के या बैटरी की लाइन इसमें से ऑफ करके और मेन लाइन भी ऑफ करके।
तो देखिए दोस्तों, हमने इसकी माइक्रो कंट्रोलर आईसी निकाल दी है। आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। पहला जो स्टेप करना है आपको ये करना है, मैं आपको बताता हूँ। इस माइक्रो कंट्रोलर आईसी की सभी पिनों को ब्लेड से आपको साफ़ करना है। क्योंकि दोस्तों अगर ये माइक्रो कंट्रोलर आईसी बेस पे जो लगी होती है, यानी कि जहाँ पे ये आप आराम से निकाल सकते हो, लगा सकते हो, उसमें क्या होता है, किसी वजह से अगर कार्बन आ जाए या इसमें कोई शिलाब भी जाने की वजह से उसके कनेक्टर पिन पे ऐसा कार्बन जम जाए कि जो वो उसका इंसुलेशन मतलब बीच में एक परत बना दे, मतलब उस पर एक ऐसी बना दे, उसके रुकावट बना दे पिन के अंदर, कि इसमें वोल्टेज जो है ना तो आएंगे ना जाएंगे, नहीं आदान प्रदान उसका बंद हो जाएगा। तो उस समय क्या होगा दोस्तों, कुछ भी फॉल्ट आ सकता है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पे अपने फ्यूज़ वगैरह, कनेक्टर वगैरह ये सब टेस्ट किए, ये सब ओके थे। उसके बाद में हमें जो अगला काम करना होता है 7805 चेक करना होता है। उस पर वोल्टेज नहीं आती तो उससे पहले एक डायोड लगा होता है, वो चेक करना होता है, वो ओपन तो नहीं है या टूट तो नहीं गया या गल के ख़राब तो नहीं हो गया। भाई शॉर्ट होगा तब भी वोल्टेज तो हमारी उतनी ही जाएंगी, लेकिन वो फिल्ट्रेशन के लिए लगा दिया जाता है। उससे कैसे कोई फिल्ट्रेशन नहीं होता है, वो इस वजह से होता है, किसी वजह से डीसी में कोई दिक्कत हो तो फिर उसको 7805 को प्लस माइनस सही मिले, यानी कि। तो हमने माइक्रो आईसी तो दोस्तों साफ़ कर ली है। हमारी 7805 से वोल्टेज आउटपुट हो रही है, जो कि मेन जो आपका माइक्रो कंट्रोलर उस तक। तो अब हमें अगला काम क्या करना है, जो आपका ये आईसी का बेस है, इसको पहले आप सूखे ब्रश से साफ़ करना है, सूखे ब्रश से, ठीक है जी। इसको आपको क्लीन करना है एकदम, ठीक है जी। आपने भाई देख ली, हमने आपको ये भी चेक करा दिया कि बैटरी से जो इन्वर्टर पे वोल्टेज आ रही है 12 पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रही है, यानी कि भाई 10.40 पे आपका ओवरलोड पे मतलब सॉरी लो बैटरी पे डाउन हो जाता है, यानी कि 10.10 वोल्ट पे अपने लो कट दिखा देता है। मतलब बैटरी भाई इन्वर्टर जवाब देने लगता है कि अब मेरी बैटरी में नहीं, मेरे जो बैटरी लगी हुई है मेरे अंदर, जो बैटरी एक्सटर्नल आपने यूज़ की हुई है वो डाउन हो चुकी है, तो 10.5 पे दिखाते हैं। लेकिन दोस्तों 12.5 पे ही अपने आप ही पी पी का मतलब रेगुलर बीप साउंड दे रहा है। तो उसमें क्या है, वो मतलब इसमें फॉल्ट है इंटरनली। तो दोस्तों हमने क्या किया, आईसी को क्लीन कर लिया, आईसी को एक तरफ कर दिया। जो इसका बेस है उसको अच्छे से साफ़ करेंगे। बेस को, जो इसका बेस है आपको थिनर से साफ़ करना है, जो ओरिजिनल थिनर होता है, जो पेंट वगैरह में गिरता है या पीसीबी क्लीनर वाला होता है, वो भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए हमने दोस्तों काफ़ी अच्छे से साफ़ कर दिया है बेस। तो इतना काम करने के बाद जो आपका ये बेस जो लगा है आईसी का, आपको इसमें एक काम और करना है, इसकी पिनों को हल्का हल्का आगे की तरफ को खिसकाना है। चाहे तो आप जूम करके देख सकते हो और वीडियो की क्वालिटी बढ़ा के देख सकते हो पिक्सल, जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। तो दोस्तों जो आपकी ये पिन लगी हुई है, मैं अभी आपको थोड़ा सा जूम भी करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपको देखने में आसानी हो, दिक्कत ना बने। कहने मतलब ये है दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। फॉल्ट ना ही क्लियर होगा तो भी आपको पूरा क्लियर करके ही जाएंगे। आपसे अगर क्लियर नहीं होगा तो आपको हो जाएगा, इतनी सारी टिप्स बता दूंगा। ये देखिए यहाँ पे जो ये बेस लगा, इसकी पिनों को आपको ऐसे ऐसे हल्का हल्का खिसकाना आगे की तरफ को, जैसे मैं खिसका रहा हूँ, देखिए इस तरह से खिसकाना है। जैसे देख सकते हो गौर से मैं इसकी पिनों को हल्का हल्का खिसका रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इनके गैप बनने की वजह से इसमें कार्बन आ जाता है, और जब गैप बन जाता है तो दोस्तों पिन हमारी टच नहीं हो पाती सही से। इस तरह से आपको खिसकाना है हल्का हल्का सा आगे की तरफ को, और ये हो जाएगी। दोस्तों ये जो माइक्रो आईसी है, ये हमारी प्रोग्रामिंग की हुई आईसी होती है। अगर आप ये आईसी लगाना चाहते हो, नहीं लेना चाहते हो, तो दोस्तों नई नहीं मिलेगी। आप या तो फ्रेश आईसी लेके इसमें प्रोग्राम कर सकते हो, लेकिन प्रोग्राम आपसे इतनी जल्दी, यानी जो कोई जानते हो तो ठीक है, जो अनजान है दोस्तों उनसे नहीं हो पाएगा। तो आपको इसके लिए बेस्ट फार्मूला क्या है, किसी इन्वर्टर वाले की शॉप पे जा सकते हो, वहाँ से आप पुराने कार्ड में से निकलवा के ले जा सकते हो। 100-150 रुपये के आराम से आपको दे देगा, ठीक है जी। तो दोस्तों वैसे जो मेमोरी आईसी है वो, यानी कि मेन आईसी जो माइक्रो आईसी है, वो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है इसकी। तो दोस्तों हमने जो बेस के पिन हैं वो काफ़ी अच्छे से क्लीन भी कर दिए हैं, थिनर से भी देखिए चमक गए हैं, साफ़ हो गए हैं, ठीक है। तो उसी आईसी को अब दोस्तों हम इस पर लगाएंगे। लगाने से पहले यहाँ पे थोड़ी सी हीट देंगे, यहाँ पे हीट गन से थोड़ी थोड़ी हीट देंगे, 200 या 250 डिग्री पे रख के उसको, उसका तापमान हिसाब से हल्की हल्की हीट देंगे। हीट को 200 या 250 पे करके, इस तरह से जितनी भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा आईसी के बेस के पास। तो दोस्तों एक क्रिस्टल भी लगा हुआ है जस्ट बराबर में आईसी के पास, इसको भी दोस्तों अगर सिलाब भी आ जाती है उसकी वजह से भी दिक्कत हो जाती है। तो दोस्तों देखिए ये आईसी हमने इसी आईसी को वापसी में यहाँ पे लगा दिया है। इसको काफ़ी अच्छे से आपको नीचे को दबा देना है, फिर इसे देखेंगे चेक करके। देखिए काफ़ी अच्छे से लगा दिया है,
अब ज़रा हम बैटरी के तारों को कनेक्ट करके ऑन करते हैं और इसमें पावर देते हैं, देखते हैं। देखिए मैंने ऑन किया सेट को, तो अभी चेक करेंगे। मैं कैमरे को उतारता हूँ। ये देखिए दोस्तों ऑन कर रखा है। अभी इसे बंद करके चलाता हूँ क्योंकि 2 बार मैंने बंद किया तो ये लो बैटरी दिखाता है। देखिए ऑन किया, देखिए ऑन हो गया। देखिए फ़ैन भी रन किया एक बार और देखिए यूपीएस ऑन लिखा आ चुका है, यानी कि इन्वर्टर ऑन हो चुका है, देख सकते हो। देखिए हमारा यूपीएस ऑन लिखा आ चुका है, इंडिकेटर भी जलने चुका है, आप देख सकते हो ग्रीन कलर का सेकंड नंबर पे। ठीक है जी, हमारी आउटपुट में वोल्टेज वगैरह भी सब आ ही रही है, सब क्लियर है। तो दोस्तों देखिए हमारा फॉल्ट क्लियर हो गया। पहले कोई भी इंडिकेटर नहीं था, ना ये चल रहा था, सिर्फ ओनली बीप बीप दे रहा था। अब ज़रा एक बार ये भी देखते हैं इन चार्जिंग वगैरह कर रहा है नहीं कर रहा है। तो अभी तो फ़िलहाल मेरे यहाँ की जो बैटरी है वो चार्ज है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, शायद इसके आउटपुट वगैरह दिखाता हूँ अगर आपको पता लग जाए। वैसे इसके किसी ने प्लग में जो है दोस्तों तार उल्टे लगा रखे हैं, वरना ग्राउंड में घूम कर दोस्तों पॉजिटिव जो फेज़ था वो अपने वोल्टेज दिखा देता। देखिए फ़ैन रन किया और मेन ऑन पे भी आ गया और दोस्तों चार्जिंग की इंडिकेटर भी शो होने लगा है। तो दोस्तों देखिए मेन भी चल गया, चार्जिंग भी चल गई, मेन यूपीएस जो वो भी ऑन हो गया। अब यहाँ पे देखिए बंद करके मैं चालू भी कर रहा हूँ, यूपीएस में है और मैं इसे पूरा मतलब कंप्लीट अब परफॉर्मेंस वर्किंग में है, देख सकते हो आप। देखिए मैं यूपीएस मोड में आ गया, यानी कि ऑन था जैसे। अब देखिए दोस्तों ये जो प्लग है किसी ने तार इसके उल्टे लगा रखे हैं, यानी कि फेज़ पे न्यूट्रल, न्यूट्रल पे फेज़, तो उसकी वजह से उसे ठीक कर लेंगे। बाकी सब यहाँ पे ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो हमारा फॉल्ट था वो क्लियर हो गया है। हमारा देखिए यूपीएस ऑन भी हो रहा है, ऑफ भी हो रहा है, मेन वगैरह सब कुछ आ रही है। तो दोस्तों हमने आपको पूरा समझाया। अगर इससे फॉल्ट आपका क्लियर नहीं होता दोस्तों, साथ में जो आपके ये जो आईसी लगी है इसके बराबर में जो क्रिस्टल लगा हुआ है स्टील सी का, तो उसको दोस्तों चेंज कर सकते हो, उसकी वजह से भी ये फॉल्ट आ जाता है। अगर आपने सब कुछ कर लिया दोस्तों कुछ नहीं होता, तो माइक्रो आईसी बदल दो, 101% सॉल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा इन्वर्टर क्लियर है। मैं अभी आउटपुट में आपको वोल्टेज दिखाने की कोशिश करता हूँ, पिनों को सही से लगाता हूँ, नहीं तो बैक में लगाऊंगा। इसके बैक में जो आउटपुट में जो हमारा सॉकेट लगा हुआ है, अभी आपको सही से नहीं दिख रहा होगा, मैं अभी पीछे की तरफ लगाता हूँ। लेकिन दोस्तों जो मीटर से स्क्वायर वेव इन्वर्टर की जो आउटपुट चेक करते हैं 250 से वो प्लस प्लस दिखाते हैं, तो 289 287 के आसपास दिखा रहा है, यानी कि हम हमारा इन्वर्टर बिल्कुल सही है। तो आइए मेरे भाई आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें।